अगर आपको वॉलपेपर और रिंगटोन्स एक ही एप्लीकेशन में मिल जाए तो आपको कैसा लगेगा? बहुत अच्छा लगेगा। इसके लिए आपको प्ले स्टोर से एक ज़च नाम की एप्लीकेशन है, उसको हमने सिंपली डाउनलोड कर लेना है और इसमें बहुत सारे आपको वॉलपेपर्स और रिंगटोन्स मिल जाएंगे। इसके अंदर आपको सर्च बार का ऑप्शन भी मिलता है, मतलब आप दुनिया के कोई भी वॉलपेपर और रिंगटोन्स को यहाँ से सर्च कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन में आप एक ही क्लिक में अपने वॉलपेपर और रिंगटोन्स को अप्लाई कर सकते हो। लेकिन एक चीज का क्लिक आपको इस एप्लीकेशन में नहीं मिलेगा, वो है नीचे टेक का सब्सक्राइब बटन।